टीम इंडिया के नए कोच गौतम गंभीर, इनके ऊपर रिएक्शन दिए है टीम इंडिया के पुराने कोच रवि शास्त्री ने। रवि शास्त्री ने कहा कि गौतम गंभीर सही वक्त पर टीम इंडिया के कोच बने हैं, सही उम्र के अंदर वो टीम इंडिया के कोच बने हैं। उन्होंने बहुत क्रिकेट खेला है, उनको बहुत ज्यादा अनुभव है। आईपीएल के अंदर वो टीम की कप्तानी के साथ कोचिंग भी कर चुके और हमें यकीन है कि वो नई सोच के साथ आएंगे। उनके नीचे जो भी काम करेगा वो अच्छा ही फील करेंगे। उन्होंने कहा कि गौतम गंभीर हम इनको बहुत दिनों से जानते हैं और हमें पता है कि इनका स्वभाव कैसा है। ये ज्यादा गंभीर रहते हैं, लेकिन यहाँ पर ड्रेसिंग रूम का माहौल और सब चीजें एकदम नॉर्मल ही रहेंगी। वो एक सफल कोच है और इंडिया को सफल करने में उनकी अहम भूमिका रहेगी। गौतम गंभीर के बारे में आपकी क्या थॉट्स है, मुझे कमेंट में जरूर बताएं।